मेरा नाम राम परवेश कुमार, सकरा ब्लॉक, जिला मुजफ्फरपुर के निवासी हूँ। हम इस बार प्रभात कंपनी का मार्स मक्का लगाए, जो इस बार बढ़िया यील्ड हुआ है। और क्या कहते हैं, हर किसान से अनुरोध है जो ये मक्का लगाए। और इस मकई का खासियत है जो बड़ी बढ़िया 16 से 18 धार इसमें होता है। और पानी का भी इसमें जो है कोई ज्यादा आती नहीं है, मिनिमम पानी जैसे हर मकई में पटाते उसी तरह से मक्का में पटाते हैं। और खाद जो है वो तो देते ही हैं, यही तो है इसका खासियत।